हाय पेरेंट्स, वेलकम टू मोस्टली मॉम। आज की वीडियो है फ्राइडे कंसल्टेंसी वीडियो, जहां पर हम बात करते हैं आपके किसी भी दिए गए क्वेश्चन, क्वेरी या डीएम के बारे में। आई रिसेंटली रिसीव्ड दिस डीएम फ्रॉम अ मदर, जहां पर वो मुझसे पूछ रही हैं कि उनका 3 साल का बेटा किसी भी तरीके की नॉइज़, जैसे कि एक्सेसिव ढोल की आवाज़ हो या कार के गुजरने की आवाज़ हो, उससे बहुत डर जाता है। इनफैक्ट वो बच्चा स्कूल जाने में भी बहुत ट्रबल क्रिएट करता है। तो ऐसे में क्या करें? Truly speaking, I am really thankful for these kind of DMs, because these kind of DMs and queries push me to work harder and to help in the parenting journey of yours. मैंने इससे पहले ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं सुनी थी, एंड बिकॉज ऑफ दिस डीएम आई कनेक्टेड टू माई पीडियाट्रिशियन। इनफैक्ट मैंने 1-2 और चाइल्ड स्पेशलिस्ट से बात करी और तभी मैं आपको इस क्वेरी का आंसर कर पा रही हूँ। आई होप यू वुड लाइक इट। फॉर दोज हु आर कमिंग हियर फॉर द फर्स्ट टाइम, हाई, आई एम निधि, आई एम मदर ऑफ 2 boys, and on this channel I shared my experiences and my research work to help in the parenting journey of yours. So without any ado, quickly let's dive into the video. देखिए, अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा शोर में डर जाता है, दैट इज़ प्रिटी नॉर्मल, बिकॉज मेरा बेबी भी पटाखों की आवाज़ से बहुत ज़्यादा डर जाता था। एंड ऑफ कोर्स वी अंडरस्टैंड, क्योंकि वो बच्चे बहुत छोटे होते हैं, दे आर नॉट एबल टू एडजस्ट टू दैट काइंड ऑफ नॉइज़। सिंपली ढोल की आवाज़ से डरना या ट्रैक्टर की आवाज़ से डरना या बस की आवाज़ से डरना इज़ नॉट एट ऑल नॉर्मल। एंड स्पेसिफिकली गिवन द सिचुएशन कि आपने मुझे डीएम करा है, आई अंडरस्टैंड कि आप और सारे तरीके एज अ मदरली टच अपना चुके होंगे। आपने उन्हें समझाया होगा प्यार से, आपने उन्हें चीज़ें दिखाई होंगी कि सी दिस इज़ वेरी नॉर्मल एंड दिस इज़ नॉट गोना हार्म यू। सो गिवन दैट सिचुएशन, आई एम थिंकिंग दैट you've already done all that and you've already passed all through that. So now is the time for medical attention. Why? Because आपके बच्चे को है noise insensitivity that can happen by birth or that can happen in first 5 years of your life. Noise insensitivity is a rare condition. ये बहुत ज़्यादा बच्चों में नहीं पाई जाती और इसीलिए आपको अपने पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना ज़रूरी है। इसका जो बढ़ा हुआ फॉर्म होता है उसे बोलते हैं मिजोफोनिया। ये कंडीशन ऐसी होती है कि जब एक ह्यूमन को जो भी आसपास वॉइसेस हो रही होती हैं उनको बहुत ज़्यादा हायर पिच पे सुनाई देती है। दैट मीन्स कि अगर आपके बगल में कोई बंदा बैठकर चिप्स भी खा रहा है तो उसकी जो च्यूइंग की आवाज़ है, दैट कैन एक्चुअली इरिटेट द हेल आउट ऑफ यू। इससे बिहेवियरल इश्यूज़ बहुत होते हैं, बिकॉज हम सामने वाले को समझा नहीं पाते कि हम क्या फील कर रहे हैं और हमारी कान में बहुत ज़्यादा पिच पर वॉइसेस जाती हैं। दैट इज़ अ कॉज ऑफ इरिटेबिलिटी एंड दैट इज़ अ कॉज ऑफ क्राइंग इन योर बेबी। ऑब्वियसली आपके बच्चे में नॉइज सेंसिटिविटी का लेवल क्या है वो आपको डॉक्टर ही बता पाएंगे, बट यहाँ पर मैं आपको कुछ सलाह देना चाहूँगी। देर आर फ्यू थिंग्स दैट यू कैन डू। नंबर 1, यू हैव टू कंसल्ट एन ऑडियोलॉजिस्ट, नॉट अ पीडियाट्रिशियन। ये सलाह मुझे मेरे पीडियाट्रिशियन ने ही दी और उन्होंने ही मुझे कान के डॉक्टर, दैट इज़ हियरिंग एड्स और स्पीच थेरेपी जो डॉक्टर्स हैंडल करते हैं उनको बोलते हैं ऑडियोलॉजिस्ट, उनसे मुझे कनेक्ट करा और उन्होंने ही मुझे इस कंडीशन के बारे में बताया। नंबर 2, टिल द टाइम आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे, आप इस टाइप के ईयरबड्स ला सकते हैं। You know, I hope it is visible. They are inexpensive and you can put in the ear of your baby. It will help in the noise cancellation part and it will actually control their irritable behavior. अगर आप इनके यूसेज से कुछ चेंज फील करते हैं, you will get to know that your child has noise insensitivity. Number 3 is आप उनको इस टाइप के नॉइज़ कैंसिलेशन हेडफोन्स पहना सकते हैं, बिकॉज आपका बच्चा बहुत छोटा है, हो सकता है वो उन ईयरबड्स को बहुत अच्छे से रिएक्ट ना करे। सो आप ऐसे हेडफोन्स ले आइए एंड दे हेल्प इन कर्बिंग द नॉइजेज दैट इट इज़ गोइंग इन हिज हेड. It will help controlling his behavior and it will help controlling his impatience, tolerating to the noises. मैंने आपको रेमेडीज़ तो बता दी, बट मैं आपको बताना चाहूँगी कि मिसोफोनिया होता क्या है। मिसोफोनिया एक कंडीशन है जिसमें आपको बहुत सारी वॉइसेस अपने कान में बहुत हाई पिच पे सुनाई देती है एंड दैट इज़ वाई यू बिकम इरिटेबल एंड दैट इज़ वाई यू बिकम मोर सस्पेक्टेबल टू अबनॉर्मल बिहेवियर. दिस इज़ अ काइंड ऑफ नॉन ट्रीटेबल प्रॉब्लम, बिकॉज आपको कुछ चीज़ ऊँची सुन रही है तो इसमें डॉक्टर्स कुछ नहीं कर सकते, बट इट इज़ अ मैनेजेबल प्रॉब्लम. दैट मीन्स कि आपके बच्चे को ट्रेन किया जाएगा कि कैसे वो इन नॉइसेस के साथ डील कर सकते हैं, कैसे वो इन नॉइसेस को एक्सेप्ट कर सकते हैं और कैसे वो अपना बिहेवियर मैनेज कर सकते हैं. इसकी सिटिंग्स थोड़े लंबे टाइम तक चलती है, बिकॉज बिहेवियरल एस्पेक्ट्स को मैनेज करने में बहुत टाइम लग जाता है. सो डोंट यू वरी, स्टे देयर विद योर किड, बिकॉज दिस इज़ नॉट अ प्रॉब्लम दैट अ चाइल्ड कैन नॉट फेस.
जी हाँ, आपको सेंसिटिविटी का ज़रूर पता चल जाएगा कि आपका चाइल्ड बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। आपने जैसे बताया कि उसको ढोल की आवाज़ से प्रॉब्लम होती है। आई थिंक ढोल की आवाज़ से बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है। गुड पार्ट इज़ कि उनको बहुत छोटी चीज़ें जैसे कि टेबल सरकाना या किसी की च्यूइंग से, या कई बार होता है कि कोई टाइप के म्यूज़िक से प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट आप ये भी कर सकते हैं कि आप अगर बच्चे को नॉइज़ कैंसिलेशन हेडफोन्स दे रहे हैं तो उनकी कोई पसंद का म्यूज़िक लगा दें। दैट अ डॉक्टर विल ऑल्सो डू। वो उन्होंने मुझे इनफैक्ट डॉक्टर ने ही बताया कि उनको एक म्यूज़िक की हैबिट डाल देते हैं कि बच्चा अपनी म्यूज़िक पे कॉन्सेंट्रेट करे रैदर दैन दोज नॉइसेज दैट आर डिस्टर्बिंग दैम। आई होप डियर मैंने आपके मोस्टली क्वेश्चंस का आंसर दे दिया है। आई होप आप एक ऑडियोलॉजिस्ट के पास जाएंगे एंड यू विल कनेक्ट टू द डॉक्टर फॉर एनी दिस काइंड ऑफ इशू। सो मदर्स, आपकी भी कोई क्वेरी है या कोई क्वेश्चन है, प्लीज़ लीव अ कमेंट बिलो और यू कैन DM मी ऑन माई Instagram हैंडल. ऑल्सो यू कैन लीव अ कमेंट इन माई Facebook community in the name of Mostly Mom, where I take up all the questions personally and I will revert back to you for sure. Till then, stay safe, stay subscribed. Bye bye.